क्या आपने इंटरनेट पे वायरल चल रही इस लड़के को देखा है जो नाव के आगे खड़े होकर ऐसे पोज कर रहा है जैसे किसी फिल्म का हीरो हो। दरअसल ये इंडोनेशिया में होने वाला एक बोट रेस है जिसे वहाँ पाकू जलवर के नाम से जाना जाता है और इस लड़के का नाम तोगक लुआन है और इस लड़के का काम टीम को जोश दिलाना और रेस के दौरान लीडर बनना है। और सोशल मीडिया पे लोग इसे ऑरा फार्मिंग कह रहे हैं, मतलब स्टाइल और कॉन्फिडेंस का जलवा। और ये लड़का अब वायरल मीम का बादशाह बन चुका है। तो कमेंट में जरूर बताएगा आपने इसका वीडियो किस ऐप पे देखा था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही मजेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।